अस्सलाम वालेकुम। आप सब खैरियत से होंगे। आज हम बना रहे हैं पोटैटो स्नैक। पोटैटो स्नैक बनाने के लिए हमने लिए हैं आलूओं को हमने छील कर कद्दूकस कर लिया है। कद्दूकस करने के बाद हमने इनको पानी निचोड़ लिया है। हमने इनका अच्छी तरह से पानी ऐसे करके निचोड़ लेना है। पानी निचोड़ने के बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसालों में हमने डाला है इसमें नमक। उसके बाद हमने इसमें डाली है पिसी हुई लाल मिर्च। उसके बाद हमने इसमें डाला है सूखा धनिया। उसके बाद फिर हम इसमें डाला है कुटी हुई मिर्च। उसके बाद फिर हमने इसमें डाली है काली मिर्च। उसके बाद फिर हमने इसमें ये मसाले डालने के बाद फिर हमने इसमें डालना है मैदा जो है वो आपने बस हस्बे ज़रूरत बस अपने अंदाजे से हिसाब से बस ऐसे ऊपर छिड़क देना, जिसकी इतना सा बस डालना है जिससे आलू हमारे आपस में चिपक जाएं। उसके बाद हमने ये डालने के बाद उसी तरफ हमने ऑयल गर्म होने के लिए रख दिया है। इनको अब हम आपस में पोटैटो का सारा मिक्सचर जो है वो हम बना लेंगे। ये देखिए हमने आपस में सारी मसाले और मैदा सबको मिक्स कर दिया। उसके बाद हम हाथ की मदद से ऐसे गोल गोल इसके बाउल बना लेंगे। छोटे छोटे बॉल्स बनाने के बाद हम इसको ऐसे देखें बना के हमने रख लिए हैं। अब इनको हम ऐसा ऐसा फ्राई करते जाएंगे, ऑयल में डालते जाएंगे और हल्की आंच, इनको हमने सिर्फ हल्की आंच पर बनाना है। ज़्यादा तेज़ आंच पर बनाएंगे तो ऊपर से जल्दी ब्राउन हो जाएंगे, अंदर से जो है वो कच्चे रह जाएंगे। इसलिए हमने इनको बिल्कुल स्लो फ्लेम के ऊपर हमने बनाना है। ये देखें हमारे बहुत कितना प्यारा ऊपर इनका कलर आ गया हुआ है। ये बन के देखें कितने मज़ेदार बन के पोटैटो स्नैक्स रेडी हैं।